इसकी आज हम रैम इंक्रीज़ करते हैं कि ये रैम हमने जो है ना परचेज़ कर ली हुई है, पास रख ली हुई है। तो इसकी रैम जो है ना वो कैसे इंक्रीज़ करेंगे, उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। ये बैक से इसके जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं डी कवर के ऊपर, ये स्क्रू ओपन करके तो इसका डी कवर जो है ना हम ओपन कर लेंगे। तो बिस्मिल्लाह स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये लिनोवो का लैपटॉप है, लिनोवो V15 मॉडल नंबर है इसका V15। इसकी आज हम रैम इंक्रीज़ करते हैं कि ये रैम हमने जो है ना परचेज़ कर ली हुई है, पास रख ली हुई है। तो इसकी रैम जो है ना वो कैसे इंक्रीज़ करेंगे, उसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा। ये बैक से इसके जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं डी कवर के ऊपर, ये स्क्रू ओपन करके तो उसका डी कवर जो है ना हम ओपन कर लेंगे। तो बिस्मिल्लाह स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रू इसके ओपन कर लेंगे पहले, डी कवर के जितने भी स्क्रू लगे हुए हैं। ये टोटल स्क्रू इसके पहले ओपन कर लेते हैं। ये चीज़ जी, ये स्क्रू ओपन हो गए हैं इसके। तो अभी ये जो कवर है, ये कवर की जो फिटिंग है ये ओपन कर लेंगे। ये टोटल आगे से ये चीज़ जो है ना, ये ले ये बैक कवर इसका ओपन हो गया। तो ये स्लॉट इसकी एक फ्री है। ये रैम जो है ना इसकी 4 GB बिल्टन है। ये एक स्लॉट इसकी फ्री है। इसके ऊपर आप 4 GB रैम लगा लें, 8 GB लगा लें, या 12 GB 16 GB, जो भी आपके पास स्टिक अवेलेबल है। ये 64 GB तक जो है ना वो सपोर्ट है। तो अभी हम इसके अंदर जो है ना 4 GB लगी हुई है, तो 4 GB की रैम जो है ना और इंक्रीज़ करेंगे इसके अंदर। ठीक है, ये 4 GB की रैम है। ये इसको ये स्लॉट्स के अंदर हम पंच करते हैं। देखिए रैम लग गई है। अभी इसको ये बैक कवर रखते हैं पीछे इसका। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये बैक कवर हमने रख लिया इसका। अच्छा, अभी इसको करेंगे ऑन। अच्छा, ये पावर वाला बटन में ये मैं पुश करता हूँ, ये टर्निंग ऑन हुआ है। थोड़ा सा वेट कर लेंगे इसका, डिस्प्ले आने में थोड़ा सा ये टाइम लेगा क्योंकि रैम हमने लगाई है। तो ये टोटल इसको, इसकी जितनी भी ड्राइव्स हैं वो टोटल पड़ेगा, रैम को, हार्ड को, प्रोसेसर को, टोटल चीज़ें इसकी पढ़ के फिर इंशाल्लाह इसका डिस्प्ले जो है ना वो शो करेगा। लीजिए डिस्प्ले इसका जो है ना ये शो हो गया। तो ये विंडो भी इसकी रन हो गई है। ठीक है, अब रैम जो है ना हमारी 4 GB से 8 GB में कन्वर्ट हो गई हुई है। तो बिल्कुल ओके हो गया। आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।